अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إِنَّا أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ نَحْنُ نَقُصُّ عَلَيْكَ أَحْسَنَ الْقَصَصِ بِمَا أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ هَذَا الْقُرْآنَ وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ وَقَالَ اللَّهُ تَعَالَى فِي مَقَامٍ آخَرَ قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقه في الدين وقال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمي ہما قسم کی حمد و ثنا اللہ ذات علم یذل لا یزال کی پاک ذات کے لیے، صدق دل سے لا تعداد مرتبہ درود و سلام امام الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک ذات کے لیے، قصص الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت داود علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات میں دہرا رہا تھا، علماء نے لکھا ہے کہ قرآن مقدس میں اصحاب سبت والوں کا جو واقعہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے وہ حضرت داود علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں پیش آیا تھا، اسی واقعے کے حوالے سے میں چند باتیں پڑھ رہا تھا۔ قرآن مقدس میں اللہ ذو الجلال والاکرام نے اس واقعے کو کئی جگہ بیان فرمایا، کہیں اجمال کے ساتھ کہیں تفصیل کے ساتھ۔ پھر صاحب قصص الانبیاء نے لکھا ہے کہ ظاہر بات ہے کہ صدیوں پہلے کے یہ واقعات ہیں، اللہ ذو الجلال والاکرام نے جو اپنے پاک کلام میں ان کو بیان فرمایا تو ظاہر بات ہے کہ سبق، عبرت، نصیحت کے لیے بیان فرمایا ہے۔ اس لیے صاحب قصص الانبیاء نے لکھا ہے کہ اللہ نہ کرے گر ہمارے اندر بھی ویسی کوئی بات یا ویسی کوئی باتیں ہیں تو ہمیں ان کو چھوڑنا ہے، ورنہ اگر وہ سزا کے مستحق ہوئے تھے تو اللہ تعالیٰ بچائیں ہم بھی ہو سکتے ہیں۔ تو بہرحال علماء نے لکھا ہے کہ سبت والوں کا قصہ یہ تھا کہ جو میں پڑھ بھی رہا تھا، کچھ میں نے دہرا لیا کچھ باقی ہے۔ اللہ ذو الجلال والاکرام نے سبت کے دن ان کے اوپر کوئی پابندیاں رکھی تھیں، علماء مفسرین نے لکھا ہے کہ ان کی معیشت کا دار و مدار مچھلی پر تھا، ان پابندیوں یا پابندی میں ایک یہ چیز بھی تھی کہ ہفتے والے دن کوئی مچھلی نہیں پکڑنی ہے تم نے، اور جیسے کہ میں نے پڑھا تھا خود اللہ تعالیٰ نے پاک کلام میں فرمایا کہ وہ ان کی آزمائش تھی، امتحان تھا۔ علماء مفسرین نے لکھا ہے قصہ مختصر یہ کہ کچھ دن تو رکے رہے،
उसके बाद एक शख्स आगे बढ़ा, फिर और भी बड़े, मछली का शिकार शुरू कर दिया। और जिस शय से अल्लाह ताला ने उनको मना फरमाया था वही शय वो करने लगे। और जाहिर बात है कि जैसे मौलाना इदरीस कांदलवी रहमतुल्लाह ने लिखा है, कायदा ये है कि सारे के सारे तो बुरे नहीं होते, उनमें अच्छे भी थे। उन्होंने जब उनके उन हरकतों को देखा तो उन्होंने पूछा, भाई ये क्या कर रहे हो तुम लोग? कहा, मछली पकड़ रहे हैं या खा रहे हैं या बेच रहे हैं। पूछने वालों ने कहा कि भाई अल्लाह ताला ने तो मना फरमाया सनीचर के दिन, सप्त के दिन भी ये नहीं करना है, तुम क्यों कर रहे हो? उन्होंने कहा, हमने सनीचर के दिन कुछ किया ही नहीं है, फिर कब किया? उन्होंने कहा, हमने तो एक दिन पहले किया है और एक दिन बाद किया है। सनीचर हफ्ते के दिन तो हमने कुछ भी नहीं किया। उलमाए मुफस्सरीन ने लिखा है कि कहीं जाल लगा के, कहीं कांटे लगा के, कहीं बंद बांध के, कहीं नालियां बना के, कुछ ना कुछ हरकत या हरकतें कर करवा के वो हफ्ते से पहले मछली को पकड़ पकड़वा लेते थे। उसके बाद हफ्ते के दिन कुछ नहीं करते थे, उसके बाद जब आ गया इतवार तो पकड़ लेते थे और अपने दिल को यह कह के बहला लेते थे कि भाई हमने कुछ भी नहीं किया, हमने तो जुमे को पकड़ी है और इतवार को निकाली। और इसका नाम उन्होंने हीला रखा। पूछने वालों ने जब पूछा, ने कहा, बम ये तो हीला है। अब उलमाए मुफस्सरीन ने लिखा है कलाम पाक की आयात की तफसीर में कि जो अल्लाह ताला के नेक बंदे थे उन्होंने न सिर्फ ये कि खुद अपने आप को इस जुर्म इस गुनाह से बचाया बल्कि उनको भी मना किया कि ये हरकतें नहीं करो, ये ना जाए, ये दिल को बहलाने के लिए ये ख्यालात, ये वहम मत पालो कि ये हीले हैं और ये जायज हैं और कर सकते हैं, नहीं ऐसा नहीं करो। जब अल्लाह जल जलाल वल इकराम ने सब्त के दिन इस शय से मना किया, बस रुक जा। अब वो ना माने बल्कि वो बहस करने लगे। अगर उन अबवाब को आप पढ़ें तो वो बहस करके, तो जायज चीज से तुम हमें मना कर रहे हो? ये जायज नहीं है, अल्लाह ताला के हुक्म को तुम लोग तोड़ रहे हो, ये हीला है ही नहीं जैसे तुम हीला समझ रहे हो। जब वो बहस करने लगे और बहस तूल पकड़ गई तो उलमाए मुफस्सरीन ने लिखा है इस बाब में एक बात समझने के लिए, और समझनी भी है कि अल्लाह ना करे अगर एक इंसान गुनाह में पड़ जाए, अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए गुनाहों से। अलबत्ता उलमाए मुफस्सरीन ने लिखा है कि अल्लाह ना करे अगर कोई शख्स गुनाह में पड़ जाए लेकिन उसको ये एहसास रहे कि मैं गलत कर रहा हूं, तो ये मुमकिन है और ऐन मुमकिन है, आज नहीं तो कल लौट आएगा, क्योंकि उसको अंदर ये एहसास पल रहा है, वो किसी ना किसी वक्त इसको खींचेगा वहां से। लेकिन अल्लाह ना करे अगर एक शख्स गुनाह में पड़े और उसको गुनाह तो क्या जायज समझने लग पड़े, फिर उलमाए मुफस्सरीन ने लिखा है तौबा की उम्मीद तकरीबन खत्म हो जाती है। इसलिए कि इंसान बुराइयों से तौबा किया करता है, खराबियों से लौटा करता है, गलत रास्तों से वापस आया करता है, सही रास्तों से कोई नहीं वापस आता। इसलिए हमारे अकाबे ने लिखा है कि गुनाह का अदना दर्जा यह है कि इंसान गुनाह को गुनाह समझे।
फिर उम्मीद है लौट आएगा। इसलिए अल्लामा खालिद महमूद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अक्सर अपनी कई किताबों में यह बात लिखी है कि बिदातियों का अपनी बिदातों से तौबा करना उमूमन मुहाल है, मुमकिन नहीं है। इसलिए कि वो जायज़ तो क्या, वो उन कामों को सवाब समझ रहे हैं, तौबा किस शय से करेंगे? सवाब से थोड़े तौबे किए जाते हैं, तौबा तो गुनाहों से की जाती है। इसलिए हमारे हिंद में एक आलिम होते हैं, अब भी हैं, खाना बदोश किस्म के हैं, जिस तरह आप देखें एकदम फकीर किस्म के, लेकिन आलिम बड़े ज़बरदस्त हैं। वो फरमाया करते हैं, मुझे आज भी याद है, मुद्दतों पहले की ये बात है, वो फरमाया करते थे, एक होती है कम फहमी, एक होती है कज फहमी। फरमाते थे इस दुनिया में कम फहमियों के इलाज हैं, कज फहमियों के कोई इलाज नहीं। एक नाजायज चीज को जायज समझ लेना, यह कम फहमी नहीं, कज फहमी। तो बहरहाल मौलाना तकी उस्मानी साहब या दूसरे उलमाए मुफस्सरीन ने लिखा है कि उस मौके पर जब वो बहस करने लगे तो ये गिरोह जो उनको इन चीजों से मना करता था दो हिस्सों में बट गया। एक तो वो जो इनको इन बुराई से मना कर रहा था, वो मजीद भी इस बात पे कायम रहा कि इनको मना करेंगे, हम नहीं मानते, इनकी अपनी मर्जी है। अलबत्ता जो इन्हीं के दोस्त थे, इन्हीं के साथी थे, वो हट गए, मजीद उनको समझाने से पीछे हो गए। उलमाए मुफस्सरीन ने लिखा है, उसकी वजह भी यही है। बाज़ हज़रात ने कुछ उनके हवाले से गिला किया है किताबों में, लेकिन दूसरे मुहक्किकीन उलमा ने लिखा है कि बात को समझें, ऐसा नहीं है कि उन्होंने शुरू से इनको ना समझाया हो, ऐसा भी नहीं है। कभी उनकी बुराई को अच्छा समझा हो या सही समझा हो, ऐसा भी नहीं है। वो उनके उन हरकतों को बुरा ही समझते थे और समझाया भी था, लेकिन जब उनकी बहस सुनी तो इनका यह गुमान कायम हो गया था कि अब इनके लिए तौबा या इस बात से हटना नामुमकिन हो गया है। इसलिए कि ये एक शय को जायज समझ रहे हैं, हटेंगे किस शय से? इसलिए उलमा ने लिखा है कि उनके गिले की बात नहीं, वो अपनी जगह अपनी जगह थे। हां हम ये जरूर उलमाए मुफस्सरीन ने लिखा है कि वो जो उनको मजीद भी समझाने पे कायम रहे वो अगले दर्जे के लोग थे, इसलिए कि वो उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। उन्होंने कहा जो हमारे बस में है, हमारे बस में इनको बताना है, समझाना है, मनवाना तो नहीं है। कालू माजिरतन इला रब्बिकुम वलअल्लहुम यत्तकून। जो समझाने पे मजीद कायम रहे उन्होंने कहा कि हम इसलिए इनको समझा रहे हैं ताकि अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने अगर क़यामत के दिन हमसे पूछ लिया कि तुम्हारे सामने ये सब होता रहा, क्या कर रहे थे, तो हम इतना तो कह सकेंगे कि या अल्लाह जो हमारे बस में था हमने कर दिया। हम बता सकते थे, इनको मनवा नहीं सकते थे, एक बात। दूसरी बात, हो सकता है ये सब नहीं मान रहे, कल मान लें, हो सकता है सारे नहीं मान रहे, कुछ मान, इसलिए हम तो बहरहाल अपना काम करेंगे। उलमाए मुफस्सरीन ने इस बात में लिखा है कि वो ये सबक दे गए थे सदियों पहले कि अगर वो अपनी बुराइयां नहीं छोड़ रहे तो हम अपनी अच्छाइयां क्यों छोड़ दें। फलम्मा नसूमा ज़ुक्किरू बिह अंजैनल्लज़ीना यनहौना अनिस्सू व अख़ज़नल्लज़ीना ज़लमू बेअज़ाबिन बईसिन बिमा कानू यफ़सुकून। अल्लाह ने फरमाया कि जो उनको मना कर रहे थे उनको हमने बचा लिया। समझिएगा, यहां अभी बड़े उनवान से आप देखें तो तीन गिरोह आ रहे हैं सामने, बाज़ ने चौथे का भी जिक्र किया है, लेकिन उलमाए मुहक्किकीन ने लिखा कि तीन ही थे। एक तो वो थे जो उस बुराई में पड़े हुए थे, एक वो थे
जो खुद भी उस बुराई से बच रहे थे और उनको रोक भी रहे थे। तीसरे वो थे तो खुद तो उसमें मुलव्वस नहीं थे लेकिन उनको भी उनके हाल पे छोड़ दिया था। अब अल्लाह ने यहां पे जो अल्लाह फरमा रहे फलम्मा नसूमा ज़ुकिरू बि अंजैना अल्लज़ीना यनहौना अनिस्सू वअखज़ना अल्लज़ीना ज़लमू बिअज़ाबिन बईसिन बिमा कानू यफ़सुकून। अल्लाह ने फरमाया कि हमने उनको निजात दी जो उनको उस बुराई से मना करते थे, हमने उनको पकड़ा और सख्त अजाब में पकड़ा जिन्होंने हमारी शरीयत को तोड़ा। कितनों का जिक्र कर दिया अल्लाह ताला ने? दो का, तीसरे का जिक्र नहीं आ रहा है, समझिएगा बात। उलमाए मुफस्सरीन ने लिखा है, अच्छा ये अपना हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा, ये सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शागिर्द थे। आगे इनके शागिर्द थे जिनको उलमा ने लिखा हजरत इकरमा रहमहुल्लाह। एक बात ताजी करते चलें, जिन्होंने ईमान की निगाह से हुजूर को देखा वो सहाबी, जिन्होंने ईमान की निगाह से हुजूर को तो नहीं सहाबी को देखा वो ताबी। तो पता चल रहा है कि हजरत इकरमा ने हुजूर को तो नहीं देखा था लेकिन हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास को देखा था तो ताबी। खुद फरमाते हैं मौलाना अब्दुर्रहमान साहब मज़ाहिर रहमतुल्लाह अलैह, बड़ा लंबा किस्सा है, शायद सारा तो मैं ना सुना सकूं। फरमाते हैं कि मैं एक दिन हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा के पास तशरीफ लाया तो मैंने देखा कि हजरत बैठे रो रहे हैं, तो सलाम करने के बाद जैसे आम मिजाज है ना, इस तरह की कोई बात हमारे अजीज से हो जाए तो हम पूछते हैं भाई खैर तो है, क्या बात है? तो हजरत इकरमा रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा को सलाम किया और पूछा कि हजरत खैरियत तो है, क्या बात है आप रो रहे हैं? हजरत इकरमा फरमाते हैं कि मोहतरम के हाथ या गोद में कुछ औराक थे वरक, तो कि मेरी तरफ चेहरा उठाया तो फरमाने लगे कि इकरमा ये औराक मुझे रोला रहे हैं। मैं हजरत क्या बात है? उस मौके पर हजरत इकरमा फरमाते हैं कि हमने देखा कि हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा यही आयात और यही वाकया पढ़ रहे थे सब्त वालों का। फरमाया रो इसलिए रहा हूं कि एक तो उनके हाल पर, क्योंकि अल्लाह जो फरमा रहे हैं कि सख्त अजाब में हमने उन्हें पकड़ा, फरमाया ये औराक रोला रहे हैं। अलबत्ता एक ये चीज भी मुझे रोला रही है कि यहां दो का तो साफ पता चल रहा है कि एक को तो अल्लाह ने निजात दी जो खुद भी रुके दूसरों को भी रोका, और जो नहीं रुके उनको अल्लाह ताला ने सख्त अजाब में पकड़ा। अलबत्ता तीसरे की समझ में नहीं आ रही कि उनका क्या हुआ जो खामोश बैठ गए थे, उन लोगों को उनके हाल पे छोड़ दिया था, उनका समझ में नहीं आ रहा कि वो क्या हुए। बाज हजरात इस तरफ गए थे कि वो भी गए, लेकिन हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा के इस बात से पता चल रहा है कि मोहतरम जो रोए थे तो उस वक्त ये बात उनके बारे में वाजे नहीं थी कि उनका क्या हुआ। हजरत इकरमा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं हजरत के पास बैठा तो मैंने कहा कि हजरत आप पर फिदा हूं हम, आप फिक्र नहीं करें। वो भी नाजी थे, माना यह कि उनको भी निजात मिली थी। तो हजरत देखने लगे अपने शागिर्द की तरफ, फरमाया आप कैसे कह सकते हैं, यहां तो दो का जिक्र है तीसरे का तो जिक्र है नहीं। फरमाया हजरत तीसरे का जिक्र मैं इसी से इस्तिनबात कर रहा हूं कि अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने दो का जिक्र फरमाया कि हमने एक को निजात दी दूसरों को हमने पकड़ा, तो फरमाया वो जो थे वो पहलों वालों के साथ ही तो थे, सिर्फ इनके जवाब से मायूस होकर इनके हाल पर छोड़ दिया था, वरना इनकी हरकतों से तो वो भी नाराज थे कि ये गलत हैं। तो जब वो गलती को गलती मान रहे थे खुद तो करने का सवाल ही नहीं पैदा होता, तो ये कैसे मुमकिन है कि अल्लाह ताला उनको सजा में पकड़ ले। पता चलता है इन्हीं आयतों से कि वो भी नाजी जमात में से थे, उन्हीं के साथ ही थे, इसलिए अल्लाह ताला ने उन्हीं के साथ उनको रखा। तो हजरत मौलाना अब्दुर्रहमान साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है ये इस्तिनबात किया था हजरत इकरमा ने कलाम पाक की इसी आयत से
कि पहला गिरोह भी बचा और जो बैठ गए थे मायूस होके वो भी बचा। अब हजरत इकरमा फरमाते हैं जब मैंने ये बात कही ना तो हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा का चेहरा दमकने लगा, चेहरे के आंसू पूछे और फरमाया कि दो जोड़े निकाले, एक ऊपर का पहनावा फरमाया मुझे तोहफे में दिया, फरमाया कि तुम्हारी इस बात से हमें इतनी खुशी हुई है ये रख लो हमारी तरफ से तोहफा है। इसलिए हमारे बड़े अकाबिर फरमाया करते थे कि जब कभी अगर शागिर्दों के हवाले से ऐसी बातें सामने आए तो हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा ये सबक दे गए हैं कि उस मौके पर उनको कुछ ना कुछ इनाम उस्ताद को देना चाहिए। बात समझ आई? अल्लाह ने फरमाया कि उस शय से जब वो नहीं रुके जिससे उनको रोका गया था, अब उन पर हुज्जत तमाम हो। जब हो गई कुलना लहुम कूनू किरादतन खासीन, अल्लाह ने फरमाया फिर हमने आवाज दी सारे बंदर बंद, और बंदर भी ऐसे नहीं जलील बंदर। उलमाए मुफस्सरीन ने इस पर बड़ी आभास लिखी है कि बंदर तो समझ, जलील बंदर कौन सा होता है? तफसीर मक्की में इसका जवाब छपा है, इंसान पढ़ के हैरान होता है। उन्होंने लिखा है कि इसलिए ये जुमले का इजाफा अल्लाह ताला ने फरमाया है कि बसाओकात आपने देखे होंगे कुछ लोगों को बंदर भाते हैं, वो अपने पास एक या दो बंदर रख लेते हैं, उनकी तबीयत ऐसी होती है वो मानूस होते हैं उनके साथ। लेकिन अल्लाह ने ये जो लफ्ज़ का इजाफा फरमाया ना किरादतन खासीन, तो इसलिए इजाफा फरमाया कि उनके यहां जिनको अल्लाह ने बंदरों में बदला था उनमें भाने की कोई रमक ही बाकी नहीं थी। उनको तो देख के आदमी को खौफ आता था, भाना तो बड़ी दूर की बात। अच्छा यह भी याद रहे कि बाद उलमा ने लिखा है कि असल में यानी उनका नाम हम नहीं लेते, अपना बहरहाल बड़ी शख्सियतें हैं, इसलिए हमारे बाज अगर अकाबिर फरमाते हैं देखें एक मिसरा है ना कि गिरते ही तिफल ही, गिरते हैं शाह सवार ही मैदान जंग में। तो इसलिए जो बड़े हजरात हैं कभी हो जाती है अल्लाह ताला माफ फरमाए, वो इस तरफ गए हैं कि अपना ये जो किरादतन खासीन का लफ्ज अल्लाह ताला ने इस्तेमाल फरमाया है ना कि उनको हमने बंदर बना दिया था, वो फरमाते हैं कि ये हकीकी हकीकतन वाली बात नहीं, यानी मानवी बात है कि उनके दिल ऐसे हो गए थे, ये नहीं कि जाहिरी ढांचा उनका बंदरों का बना। लेकिन उलमाए मुहक्किकीन जो ज्यादा ज्यादा हजरात हैं वो फरमाते हैं ये बात नहीं, कुलना लहुम कूनू किरादतन खासीन का जो लफ्ज है वो बिल्कुल वाजे कर रहा है कि उनको हकीकतन बंदरों की सूरत में बदला गया था। ये वाली बात नहीं थी कि सिर्फ उनके दिल बदले गए थे, अगर दिल बदलने वाली बात होती तो वो दूसरों के लिए इबरत कैसे बन सकते थे, जिसके लिए अल्लाह ताला ने खुद कलाम पाक में दूसरे मकाम पर फरमाया है कि हमने उनको ऐसे बदला था कि वो दूसरों के लिए इबरत बन रहे थे। अंदर दिल बंदरों जैसा हो वो आपको नजर आ जाएगा? इसलिए वो फरमाते हैं ये बात नहीं, हकीकतन बंदर बने थे। उलमाए मुफस्सरीन ने लिखा है वो जो अल्लाह वाले लोग थे एक दिन उठे तो इनकी तरफ सन्नाटा छाया हुआ था, और ये एक दो दस थे भी नहीं। मौलाना सवाती रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है बास किताबों में पता चलता है 20,000 थे, उनकी इबारत से पता चलता है बाज में है कि 40,000 थे, बाज में है कि 70,000 थे। हजरत ने फरमाया कि यूं समझो कि 20 से लेकर 70,000 तक थे, इतनी बड़ी आबादी थी। और उस जमाने में ये बहुत बड़ी आबादी है, वो सदियों पहले का ये वाकया है। उलमाए मुफस्सरीन ने लिखा है कि जिस वक्त वो सन्नाटा महसूस हुआ उन्होंने कहा पता नहीं क्या बात है, एक फसील लगी हुई थी वहां पर। गालिबन अगर कोई गलती होगी तो मेरी तरफ से होगी, जहां तक याद आ रहा है इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि सीढ़ी लगाकर वो फसील पर चढ़े, नजर नहीं आ रहे थे, दूसरी तरफ थे कि पता नहीं क्या बात है, हजारों लोग हैं कि सन्नाटा छाया हुआ है। ऊपर जब चढ़कर देखा तो सारे बंदर ही बंदर थे। फिर उन्होंने दरवाजा वगैरह खोला या खुलवाया या तोड़ा, जो भी सूरत उन्होंने की वल्लाहु आलम। बहरहाल अंदर जब आए तो उलमाए मुफस्सरीन ने लिखा है कि उनकी तो शक्लें, यहां तक के दुमों तक का जिक्र है, इसलिए तो वो कहर था खुदा का।
और ये भी याद रहे कि सूरह मायदा में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि वजअल मिनहुमुल किरदता वल खनाजीर, हमने उनको सिर्फ बंदर नहीं खनाजीर खिंजीर भी बनाया था। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा ने फरमाया है कि असल में जो उनमें जवान थे उनको कुदरत ने बंदरों की सूरत में बदला और जो बूढ़े थे उनको खिंजीरों की सूरत। अच्छा ये भी याद रहे कि हजरत इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमने पूछा था कि हुजूर ये जो दुनिया में खिंजीर या ये बंदर हैं ये वही हैं? हुजूर ने फरमाया नहीं ये वो नहीं है। बात समझ रहे हैं? हुजूर ने फरमा दिया तो बात, हुजूर ने फरमाया ये वो नहीं। आगे हत्ता के उलमा ने लिखा है कि सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिनकी शक्लें कुदरत मसख करती है उनकी नस्ल नहीं बाकी चलती, और बाद उलमा ने लिखा है 3 दिन से ज्यादा नहीं चलती, उसी में वो खत्म होते हैं। इसलिए उलमा ने लिखा है कि इस हादसे से पहले भी दुनिया में बंदर थे, इस हादसे से पहले भी दुनिया में खिंजीर थे, और इन हजरात ने लिखा है कि पता यह चलता है ये अल्लाह ताला की मखलूकात में से 2 मखलूकें हैं, ये वो नहीं है। सिर्फ वो लोग जिन्होंने सब्त के अहकामात को तोड़ा था उन पर ये कहर नाजिल हुआ था जो कुदरत ने उन्हें इनकी सूरतों में बदला। हां ये मौलाना सवाती रहमतुल्लाह ने लिखा है कि याद रहे अल्लाह ताला महफूज रखें, अगर अल्लाह ताला किसी कौम को किसी जानवर की शक्ल में तब्दील करते हैं तो वो फैसला होता है अलल ऐलान शरीयत का कि वो जानवर कतई हराम होता है। वलकद आलिमतुमुल लदीना तदउ मिनकुम फिस्सबती फकुलना लहुम कूनू किरदतन खासीन। ये अल्लाह का कहर था, अल्लाह ताला आपको हम सबको अपने कहर से बचाएं। उलमाए मुफस्सरीन ने लिखा है कि अल्लाह ना करे अगर, अच्छा ये भी साहिब कससुल अंबिया ने लिखा है हदीस शरीफ के मफहूम के तौर पर कि हदीस शरीफ में फरमाया गया कि जो वो लोग पहले गुजरे जो किए, हुजूर ने फरमाया मेरी उम्मत में भी ऐसे लोग आएंगे जो हू बहू उनके नक्शे कदम पे चले। आज देख लें आप नाम बदल बदल के वो नाजायज चीजों को जायज कहने की कोशिश कर रहे हैं, जो नाजायज है वो नाजायज है, नाम बदलने से वो कभी जायज नहीं होगा। शराब का नाम बियर रखने से वो हलाल नहीं होगी, जुए का नाम लॉटरी रख लेने से वो हलाल नहीं होगी, सूद का नाम मुनाफा रख देने से वो हलाल नहीं होगा। याद रहे उलमाए मुफस्सरीन ने लिखा है ये सवाल है ना कि शक्ल उनकी जो बदली है इसकी वजह क्या थी, उलमा ने लिखा है अल्लाह का कानून है कुदरत की तरफ से अमल पर सजा वैसी आती है जैसे इंसान करतूत करता है। वो क्या कहते थे? वो यही तो कहते थे ये हीला है, हम हीले से बदल रहे हैं ताकि नाजायज ना हो, तो कुदरत ने उनकी शक्लों को ही बदल के रख दिया। उलमा ने लिखा है 3 दिन जिंदा रहे मर खत्म है। लेकिन ये याद रहे जहां तक मुझे याद आ रहा है, अगर कोई गलती होगी तो मेरी तरफ से होगी, उलमा ने लिखा है कि अहले किताब की किताबों में इस वाक्य का तस्करा नहीं है, लेकिन सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाक दिल पर जब ये आयात उतरी तो अहले किताब हुजूर के शहर के इर्द गिर्द रहते थे लेकिन उन्होंने कभी भी इस वाक्य का इनकार नहीं किया था। पता चलता है कि उनके यहां ये वाक्य मशहूर या मालूम जरूर था, तभी तो नहीं बोल रहे थे, वरना वो कोई मौका छोड़ते थे। बहरहाल ये वाकयात अल्लाह ताला आपके हम सब की हिफाजत फरमाए। एक बात मुझे याद आई सुने, अब बहरहाल रब्त है या नहीं लेकिन मुझे याद आई है सुन लें। दारुल देवबंद में कारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह होते थे, ये मोहतमिम थे दारुल देवबंद के, फौत हो गए, जमाने हो गए, अगर न भी करें तो शायद 40 साल हो गए फौत। मोहतरम के एक उस्ताद होते थे मौलाना मोहम्मद यासीन साहब रहमतुल्लाह अलैह, वो भी फौत हो गए।
असल में मेरे इल्म में नहीं है, आप जानते हैं कि नहीं जानते। एक नाम है मौलाना मोहम्मद कासिम नानौतवी, ये कारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह जो थे ना, ये मौलाना कासिम नानौतवी के पोते थे। इनके उस्ताद थे मौलाना मोहम्मद यासीन साहब रहमतुल्लाह अलैह। उनके एक हम सबक थे, ध्यान मेरी तरफ दें, पंखे लगा रहे हैं, कुछ भी नहीं है, क्या है ये, पंखे लगा रहे हैं, देख रहे हैं भाई क्या कर रहे हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इनके एक हम सबक थे मौलवी मोहम्मद मुस्तफा साहब रहमतुल्लाह। मौलाना यासीन साहब रहमतुल्लाह अलैह ने यह वाकया अपने हम सबक से सुना था। उनके जो हम सबक साथी थे मौलवी मुस्तफा साहब रहमतुल्लाह अलैह, उनके वालिद भी दारुल देवबंद में उस्ताद रहे। मौलाना मोहम्मद यासीन साहब रहमतुल्लाह अलैह ने यह वाकया खुद कारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह को सुनाया और हजरत के जरिए हम तक आया। ध्यान देना, गौर करना। वो फरमाते हैं कि मौलाना यासीन साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे जो हमारे हम सबक थे मौलाना मुस्तफा साहब रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने हमसे एक वाकया बयान किया। वो फरमाते हैं कि एक जमाने में जमुना में सैलाब आया था। हिंद के ये बड़े मशहूर दरिया हैं ना, गंगा जमुना। वो फरमाते हैं कि जमुना में एक सैलाब आया दिल्ली में, और ये दिल्ली के ही रहने वाले थे। वो फरमाते हैं कि उसका ये असर हुआ कि जहां कहीं से कब्रिस्तान से उस सैलाब का गुजर हुआ ना, तो कई कब्रें तक उखाड़ दी उसने। उनमें एक कब्र ऐसी शक हुई कि वो खुद फरमाते हैं, यानी एक तो ये है ना कि कोई ये वाकया सुने सुनाया, वो आंखों देखा ये वाकया, अपने साथी मौलाना यासीन साहब को बताया, मौलाना यासीन साहब ने यह कारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह को सुनाया। वो फरमाते हैं कि मैंने जब कह रहे थे, जब वो लाश बाहर आई कब्र से, और भी लोग थे वहां पर जमा हुए, और भी लोग आ गए किसी तरीके से, भाई चले भाई अब ये जो हुआ है तो इसको वापस करें। कारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि मोहतरम फरमाते थे कि एक बात हमने उस मौके पर इतनी अजीब देखी कि आज भी हमें वो याद आती है कि वो जो लाश उस कब्र से बरामद हुई थी ना बाहर, उसकी पेशानी के ऊपर यहां एक छोटा सा कीड़ा बैठा हुआ था इधर, और वो फरमाते हैं कि जब हमने देखा तो कि वो कीड़ा थोड़े से वक्फे के बाद वहां पर डंक मारता था, जिससे उस लाश का यह हाल हो जाता था कि वो लरस जाती थी, एक रंग आता था एक जाता था, थोड़ी देर के बाद वो कैफियत खत्म होती थी, वो फिर डंग मारता। मौलाना मुस्तफा साहब मरहूम फरमाते हैं कि एक शख्स ने देखा उस बेचारे को, उस मैयत पर तरस आया, वो समझा कोई कीड़ा है, उसने पत्थर उठाया उस कीड़े पे जो दे मारा। मोहतरम फरमाते हैं वो पत्थर कीड़े को तो नहीं लगा, अलबत्ता कीड़ा उड़कर आकर एक डंग इसको मार के वापस उसकी पेशानी पर बैठ गया, ये फाड़क उठा, इसको हम लोगों ने पकड़ा। उन्होंने कहा मुझे समझ ही नहीं आ रहा है कि मुझे सांप काट रहे हैं या बिच्छू डस रहे हैं। कह रहे थे मौलाना यासीन साहब रहमतुल्लाह अलैह के, मौलाना मुस्तफा साहब मरहूम फरमाते थे खुदा का वो कहर देखा हमने, फरमाया मैं समझ गया कि ये मादी जहां का कीड़ा नहीं है, ये बरजख का अजाब है जो इस मैयत को हो रहा है। वो फरमाते हैं मैं हिम्मत सी करके थोड़ा सा उस लाश के करीब हुआ और मैंने सूरह यासीन पढ़नी शुरू की आधे घंटे तक। मोहतरम फरमाते थे मुझे याद थी, मैं आधे घंटे, चूंकि आलिम थे, फरमाया आधे घंटे तक मैंने सूरह यासीन पढ़ी, जैसे जैसे मैं कलामे पाक की आयात पढ़ता जा रहा था वो कीड़ा मुजमहिल होता जा रहा था, यहां तक कि छाई हो गया। उसके बाद हमने उसको मैयत को दफना दिया।
याद रहे हुजूर ने फरमाया ये कब्र जन्नत का बाग है या फिर दोजख का। इसलिए सहाबा के फरमाइन पढ़े कि सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के बाद दुआ मांगा करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ बिका मिन अज़ाबिल। इसलिए उलमा ने लिखा है किरदादा के आजाब उन पर आए तो ये नहीं कि सिर्फ उनके साथ चले गए, हमारे लिए भी। अगर मैं और आप भी आज वही कुछ कर रहे हैं जो उन्होंने किया तो हम पर भी आ रहे हैं। और अच्छा ये भी चलते चलते हो सकता है कुछ लोग कहें पता नहीं जी क्या ये तो कहानी है, ये सुने मैंने अभी जिक्र किया, हमने ये वाकया पता चला कारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह से, मोहतमिम दारुल देवबंद की बात बता रहा हूं। उन्होंने ये वाकया किन से सुना था अभी मैंने बताया, मौलाना यासीन साहब से। मौलाना यासीन साहब रहमतुल्लाह अलैह ने यह वाकया खुद साहिब वाकया से सुना था। कारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि मुझ में और साहिब वाकया के दरमियान में एक ही वास्ता था, मौलाना यासीन साहब। और ये मौलाना यासीन साहब पता है कौन है बताऊं? आपके देश के सबसे बड़े मुफ्ती हैं ना, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, उनके ये दादा थे। अब पता चला ये वालिद थे मुफ्ती आजम हिंदो पाक मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह के। मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह मुफ्ती तकी साहब के वालिद। मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह ने खुद रिसाला लिखा है अपने वालिद पर, मेरे वालिद माजिद, मगर आप पढ़ते नहीं हैं। बकाया था किस्सा है हजरत दाऊद इंशाल्लाह। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन सुनत।